हेलो किड्स, कैसे हो आप लोग। आपको रिचा मैम की कहानियां अच्छी लग रही है तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलना। ओके, चलो आज जो मैं एक कहानी सुना रही हूँ उसमें एक गोट होती है जो मैं बोलती है ना, हाँ वैसी गोट। और उसके 4 छोटे छोटे से मेमने होते हैं, छोटे बच्चे होते हैं। अब गोट के बच्चे हुए काफी दिन हो गए थे। वो लोग सब एक पहाड़ी पे एक घर में रहते थे। थोड़े दिन बाद गोट ने बोला कि बच्चों, अब आप थोड़े से बड़े हो गए हो तो मुझे आप लोगों का खाना लेने के लिए पहाड़ी पे जाना पड़ेगा। लेकिन इस पहाड़ी पर दूसरे जानवर भी बहुत हैं, वो आपको खा जाएंगे। इसलिए आप अपना ध्यान रखना और घर का गेट किसी के लिए नहीं खोलना। तो बच्चों ने कहा ठीक है मम्मा, हम नहीं खोलेंगे। तो मम्मा ने बोला कि देखो, ये मेरे पाँव दिखाई दे रहे हैं तुमको। ऐसे जब मेरे पाँव दिखाई देंगे और मैं जब जोर से बोलूंगी मैं, तभी आपको दरवाजा खोलना है, नहीं तो दरवाजा नहीं खोलना है। बोला ठीक है। मम्मा ने गेट बंद किया और मम्मा वहां से चली गई। पता है, जब वो बच्चे हुए थे ना, तब से एक वुल्फ जो था वो हमेशा इसी ताक में रहता था कि कब इनकी मम्मा बाहर जाए और मैं घर के अंदर जाके इन 4 बच्चों को खा जाऊं। जैसे ही मम्मा गई, वुल्फ धीरे धीरे आया और आके बोला खट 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 खट। बच्चों ने बोला कौन है? बोला मैं हूँ, तुम्हारी माँ। तो बोला अच्छा, आप हमारी माँ हो, चलो माँ के जैसे बोल के बताओ। वुल्फ की आवाज गोट जैसी होती है। वो कहता है वुल्फ कहता है नहीं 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 नहीं, मैं ये आवाज नहीं निकाल सकता क्योंकि ये आवाज तो गोट की जैसी नहीं है। वुल्फ वहां से बेचारा चुपचाप चला गया। शाम हुई, मम्मा आई तो सब बच्चों ने बोला मम्मा मम्मा, पता है आपको, आज जो वुल्फ आया था और उसने कहा कि मैं तुम्हारी मम्मा हूँ और उन्होंने गेट खोलने को कहा, पर हमने उनको बोला कि आप आवाज निकालो और वो आपकी जैसी आवाज नहीं निकाल पाए। मम्मा ने कहा वेरी गुड, और सब लोगों ने मिलके खाना खाया। दूसरे दिन सुबह मम्मी ने फिर बोला कि देखो, आज फिर मैं खाना लेने के लिए जा रही हूँ, हो सकता है वो वुल्फ वापस आए, लेकिन इस बार आप उसको बोलना कि तुम अपने नेल्स दिखाओ। अगर मेरे जैसे नेल्स होंगे तो ही तुम उसको अंदर आने, गेट खोलना, नहीं तो गेट नहीं खोलना। बोला ठीक है। मम्मा वहां से गई। थोड़ी देर बाद हुई, वो वुल्फ वापस आया और आके बोला मैं तुम्हारी मम्मा हूँ, चलो गेट खोलो। बच्चों ने कहा नहीं, चलो अपने नेल्स दिखाओ। उसने विंडो में से नेल्स दिखाए तो वुल्फ के तो नेल्स इतने बिग बिग थे, बच्चे तो डर गए। नो नो, ये तो हमारी मम्मा नहीं है। और उन्होंने बोला चल भागो यहाँ से, तुम हमारी मम्मा नहीं हो, जाओ यहाँ से। वुल्फ बेचारा वापस अपने घर चला गया। दूसरे दिन उसने क्या किया, सारे नेल्स को कट कर दिया और वापस गया और जाके बोला मैं देखो मेरे नेल्स भी कटे हुए हैं, मैं ही तुम्हारी मम्मा हूँ। तो पता है, उन सब बच्चों में से जो सबसे छोटा बच्चा था ना, उसको समझ में ही नहीं आया और उसने वो गेट खोल दिया। जैसे ही गेट खोला, वुल्फ अंदर आया और 4 बच्चों को खा के, और जब 4 बच्चों को खाया तो उसका पेट बहुत ज्यादा भर गया, तो उससे चला भी नहीं जा रहा था। धीरे धीरे कैसे ही करके चला और जाके पास में एक ट्री के नीचे जाके सो गया। शाम हुई तो गोट घर पे आई। घर आके देखती है तो अरे दरवाजा खुला पड़ा है, बच्चे भी वहां नहीं दिख रहे हैं। बेचारी रोने लग गई। तभी उसके घर के ऊपर एक बर्ड बैठी थी। उसने बताया कि गोट, तुम्हारे बच्चों को वो वुल्फ खा गया। तो गोट ने एक अंदर से नाइफ निकाला और वुल्फ के पीछे पीछे भागने लगी। वो वुल्फ के पीछे गई और जाके देखा तो वुल्फ तो मस्ती से सो रहा था। इतना बड़ा बड़ा पेट और उसकी टम्मी में उसके बच्चे बेचारे ऐसे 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 हाथ मार रहे थे। गोट को तो बहुत तेज गुस्सा आया। उसने सोते हुए वुल्फ की टम्मी को कट कर दिया। जैसे ही उसने वुल्फ की टम्मी को कट किया, उसके सारे बच्चे बाहर आ गए और वो अपने बच्चों को लेकर अपने घर चली गई। तो बच्चों, कभी भी आपके मम्मी या पापा घर से बाहर जाएं और जो वो बोल के जाएं, जो इंस्ट्रक्शंस दे के जाएं, उनको जरूर फॉलो करो और कभी भी किसी और के लिए घर का दरवाजा नहीं खोलना। ओके, बाय।